स्किन ड्राई, इरिटेटेड और रेड लगती है, कोई भी प्रोडक्ट सूट नहीं कर रहा, तो हो सकता है कि तुम्हारा स्किन बैरियर भी थक चुका हो। वेलकम टू जनता वांट्स टू नो सीरीज एपिसोड 5, जहां आप पूछते हो और हम करते हैं जवाब की छोटी सी चर्चा। तो आज की हमारी क्वेरी है कि स्किन बैरियर को कैसे रिपेयर करें। सिंपल सा सॉल्यूशन है, चलो बताती हूँ। इसके लिए हमें चाहिए 1 टीस्पून राइस वाटर जेल, हाफ टी स्पून जोजोबा ऑयल, हाफ टी स्पून मुलेठी पाउडर, 1 टीस्पून ककम्बर जूस, पिंच ऑफ चंदन, 2 ड्रॉप्स ऑफ विटामिन ई। मिक्स करो, 15 मिनट फेस पर लगाओ, दैट्स इट। यू विल नोटिस योर स्किन फील्स calm, hydrated and your barrier starts getting stronger day by day। अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो अपनी क्वेरी, क्योंकि जनता वांट्स टू नो। मिलते हैं एपिसोड 6 में, तब तक के लिए बाय बाय।